and now we are on the way to the Umbrella Waterfall and to Hazara Waterfall and Twin Waterfall and whatsoever. I don't know how many waterfalls are coming here. एरिया जो है बड़ा खूबसूरत नज़र आ रहा है जी माशाल्लाह से। भूल गया हूँ मैं जी नीलम शिलम को, सही में आपको बताऊँ तो बड़ी अच्छी और मज़े की वाइब है इसकी। नीलम से जब आप मुड़ते हैं वापस कैरन वैली की तरफ तो उसकी ज़रा हाइट ज़्यादा है, साथ नीलम रिवर जा रहा होता है, उसकी वजह से उसकी ज़रा वो ज़्यादा है लुक। लेकिन ये है कि ये भी काफी मजे की चीज है, तो इस साइड पे भी आपको काफी इंजॉय कर सकते हैं आप। डिसाइड हमने ये किया थोड़ी ड्राइव भी आज फास्ट करेंगे, रोड भी अच्छा है और ये है कि जल्दी जल्दी कोशिश करेंगे कि वाटरफॉल्स को भी एक्सप्लोर कर लें। और उसके बाद जो है वो जो दरबार है आलिया कन्या खोड़ी है, कन्या खोड़ी पे हम जो है ना हर सूरत चले तो वो भी उसको देख लेते हैं। मेन वाइल जी ये जरा वाइब एरिया की दरख्त काट के लदे जा रहे थे। अरे यार क्या ही खूबसूरत है यार, हर मोड़ जो है ना वो एक मजे की वाइब दे रहा है। और अब वो सीन जो है ना मजे का होना शुरू हो गया। करवी से मोड़े जरा एहतियात तलब भी है, लेकिन ऐसे तो होता है ना कि जो डिफिकल्ट रोड्स होते हैं ये ब्यूटीफुल डेस्टिनेशंस की तरफ आपको लीड करते हैं। ये सामने रोड जा रहा है, मेरे ख्याल में उधर ही जाना पड़ेगा। मेजबान होटल गालबन, यहाँ से नीचे वाटरफॉल है, मुझे लग यही रहा है। ये नीचे, हाँ जी वो अमेजिंग। अरे वो देखें जी। तो ये थी जी हमारी दूसरी डेस्टिनेशन और ये थी हज़ारा वाटरफॉल। और बहुत दूर से इसका नज़ारा बहुत ही प्यारा नज़र आ रहा था माशाल्लाह से। बहुत बड़ी वाटरफॉल है ये और पानी जिस रवानी के साथ गिर रहा था हाइट से वो एक अलग ही वाइब क्रिएट कर रहा था माशाल्लाह से। पैसे पूरे हो रहे थे हमारे यहाँ पे और काफ़ी दूर से इसका जो नीलगो पानी है वो अपनी तरफ अट्रैक्ट करता है। रोड से खड़े होकर ये नज़र आती है आपको और ये बड़ी मज़े की चीज़ है, बहुत ही शानदार किस्म का नज़ारा है इसका। तो आजकल चूँकि रश भी कम था और रमज़ान के दिन थे तो हमारे लिए बड़ा लकी था कि हम जो है ना इसको बिल्कुल अकेले ही थे एक्सप्लोर करने के लिए। ये वाटरफॉल जो है ये सजी कोट के बिल्कुल साथ ही है, तकरीबन 2 से 3 मिनट की ड्राइव है सजी कोट से, तो इतनी दूर भी नहीं है। और ये नेचुरल वाटरफॉल है। बहुत सी वाटरफॉल्स ऐसी हैं जो नेचुरली, बहुत सी वाटरफॉल्स ऐसी हैं जो कि नेचुरल नहीं है। इसमें जो सर फहरिस्त है वो मंटोका वाटरफॉल है स्कर्दू में। थोड़ी सी हाइकिंग है जी यहाँ पे, ये रास्ता है नीचे जाने के लिए, ज़रा मोहतात तलब रास्ता है, एहतियात तलब नॉट मोहतात तलब। और ये फिर यहाँ से निकल के पानी में हम पहुँच जाते हैं। काफ़ी गर्म है जी यहाँ पे टेम्परेचर। मैंने आपको कल भी बताया था कि इसकी मुझे नेट पे जो नज़र आई थी वो 28-30 है। बेट लाइक इस्लामाबाद को इतना 28 तो नहीं है लेकिन 20s में ही होगा ये अभी भी। तो सिनेरिक जो है वो सारा ये है कि ये है वो वाटरफॉल जिसने हमें खींचा है जी अपनी तरफ। और ये सारे इसके सीन हैं और ये इसके लिए हम सफ़र करते हुए पहुँचे हैं जी मरी से यहाँ पे। और ये जो है ना एक्सट्रीम इसकी स्टीपी किस्म की हाइट है। और ये हैं जी सफ़ीर भाई, ये जी सफ़ीर भाई हैं, ये बड़े यंग हैं जी, अभी उधर से उतरते हुए मेरे से पहले यहाँ पे पहुँच जाएँ। ये देख रहे हैं आप ऊपर, ये रास्ता सारा ये पैदल चल के आए हैं। तो सफ़ीर भाई को जो ताने मीने देते हो ना तुम लोग, देख लो। इस वाटरफॉल को आप जिस एंगल से भी देखेंगे ना ये आपको खूबसूरत नज़र आएगी। और इसकी हाइट चूँकि काफ़ी है तो ये बहुत ही मज़े की है। और पानी का गिरना और बिल्कुल रवानी के साथ गिरना ये एक अलग सी जो है ना वो सीन क्रिएट करता है और ये अपनी तरफ खींचती है। तो कुदरती पानियों की ये आबशार जो है ये सबसे खूबसूरत है इस इलाके में और ये काफ़ी बड़ी वाटरफॉल है। तो इस आबशार को मैं आपको ये रिक्वेस्ट करता चलूँ कि जब भी आप इस तरह की जगहों पे जाएं तो प्लीज़ बी वेरी केयरफुल। ये बिल्कुल जो शांत नज़र आने वाली आपको आबशार है ये अपने आप में इंतहाई ख़तरनाक है। मेरे ख्याल में तकरीबन 2 लोग इसमें डूब के मर चुके हैं। तो इन गहरे पानियों में जाने से गुरेज करें। और ये पानी आपको जितना शांत लग रहा है, जितना इजी लग रहा है, आसान लग रहा है, ये इतना आसान नहीं है। इसकी गहराई बढ़ती जाती है और इसमें पानी का जो प्रेशर है वो आपको अपनी तरफ खींचता है। तो ऐसी जगहों पे जाने से पहले जब भी आप जाएं यहाँ पे तो प्लीज़ आप अपनी सेफ्टी को जो है वो इंश्योर करें। अमूमी तौर पे ये होता है कि जब भी हम ऐसी जगहों पे जाते हैं तो एक्साइटमेंट का लेवल थोड़ा सा हाई होता है
तो उसमें फिर हम इसकी जो डेप्थ है पानी की उसको हम जज नहीं कर पाते, और फिर जो है वो गहराई एकदम से जब ज़्यादा हो जाती है तो ये पानी अपनी तरफ बंदे को खींच लेता है। बारके जी यहाँ पे सफ़ीर साहब जो है वो शाहरुख खान का स्टाइल दे रहे थे, और जिस तरह के भी हम पोजेस दे सकते थे यहाँ पे हमने दिए। इसको पूरी तरह से एंजॉय किया, इस पानी को, इस नीलगो वाटर को, और इसमें काफ़ी अच्छी अट्रैक्शन है ये, इसकी सराउंडिंग्स काफ़ी अच्छी हैं, और इसको जो है ना इर्द गिर्द 2-4 जगह भी है बैठने के लिए, आप यहाँ पे बैठ के कुछ बना भी सकते हैं। तो फैमिली के लिए भी ये कोई ऐसी जगह नहीं है कि बिल्कुल ही रिमोट हो, माशाल्लाह से डेवलप्ड एरिया है और अच्छी जगह है। और यहाँ पे एक जो है सबसे बुरी बात हमें ये लगी कि यहाँ पे भी हमने, चूँकि हम पहुँच चुके हैं और इंसान जहाँ जहाँ भी जाता है अपनी अपनी यादगार छोड़ के आता है, तो कचरा कुंडी और काफ़ी चीज़ें यहाँ पे भी थीं, तो सफाई का ख्याल यहाँ पे भी नहीं रखा गया। बारकफ ये है कि मज़े की वाइब थी यहाँ पे, और यहाँ पे जनाब वाला पानी में फिरना हमारे लिए बड़े मज़े की चीज़ थी। तो मैंने इरादा इनिशियली ये किया था कि ज़रा इसमें एक आध चुम्मी भी लगाते हैं, लेकिन चूँकि पानी आहिस्ता आहिस्ता गहरा होता जा रहा था और काफ़ी जो है ना खिंचाव था इसकी तरफ, तो बस बाहर ही खड़े होकर इसको हमने एंजॉय किया। और यहाँ से भी माशाल्लाह से काफ़ी ये पानी जो है ना प्रेशर दे रहा था, और काफ़ी अच्छी फीलिंग आ रही थी यहाँ पे। और चूँकि गर्मी भी ज़्यादा थी तो उस वजह से फिर ये पानी जो है वो ठंडा पानी था, यख पानी था, और ये थोड़ा सा हमने ज़रा सैड मोड में भी इसको एंजॉय करने की कोशिश की। लेकिन ये देख लें, अब मैं यहाँ से आगे मैं नहीं जा सका, यहाँ से इतना प्रेशर था पानी का, ये मुझे पीछे तक घेर रहा था। तो हालांकि ये सिर्फ मेरे पाँव के लेवल तक था, तो ये चीज़ जो है बड़ी एहतियात तलब है। तो हम दोनों दोस्त जो है फिर इसको मुख्तलिफ एंगल से देख रहे थे, और इसको जितना भी हम एंजॉय कर सकते थे उसको एंजॉय किया। चूँकि नेचुरल वाटरफॉल जो होती हैं वो उसकी अपना एक मज़ा होता है, जो मसनूई वाटरफॉल होती हैं जो बनाई गई हैं वो इतनी शानदार नहीं होती। मैं आपको लिटरली बता रहा हूँ कि सत्तू जाके मलिकों का वाटरफॉल का हमें इतना मज़ा नहीं आया जितना हमें हज़ारा वाटरफॉल का यहाँ पे सभी को भी किया गया है। यहाँ पे भी थोड़ी देर हमने जो है ना वो स्नान वगैरह भी किया और योगा भी किया। तो योगा से ये है कि थोड़ा सा हमने मन को शांति हासिल हुई, और एक सबक की तरफ लगाया हासिल करने की कोशिश की। तो उम्मीदी तौर पर जो योग है वो इस तरह की जगह पर किया जाता था जहाँ पे पानी हो और कुदरती आबशारें हो, तो सबक जो है वो इन जगहों पे ज़्यादा हासिल होता है। तो हमें ये बताया गया था, हम इस बारे में इतना ज़्यादा नहीं जानते, लेकिन ये आप पानी को देख सकते हैं, क्लिस्टर क्लियर पानी जो है इस लेक का कितना मज़ेदार है, और ये आबशार जो है वो किस तरह से अपनी खूबसूरती में इजाफ़ा करती है, और ये पानी कितनी रवानी के साथ बहता जाता है। तो इसके साथ ही फिर यहाँ पे एक बैठने की भी जगह है, यहाँ पे भी हमने थोड़ी देर एंजॉय किया। और यहाँ पे क्योंकि हमारा गैर ऑफिशियल टूर था, हम तो इसकी तैयारी के साथ नहीं गए थे, लेकिन जब भी हम नेक्स्ट टाइम जाएंगे तो हमारा प्लान ये है कि यहाँ पर हम बारबेक्यू वगैरह भी करेंगे, तो इस वीक को पूरी तरह से हम इंजॉय भी करेंगे। तो ये है जी इस लेक का पानी, और ये इसका बहता हुआ झरनों का पानी, और यहाँ पे फिर सभी भाई ने बैठ के बाबा जी को खोज में ज़रा सा इस चीज़ को अपने अंदाज से इंजॉय करने का मौका दिया। तो क्योंकि वो अपना नज़रिया रखते हैं तो उन्होंने योग की जगह कल योग को जो है वो खूबसूरत दी। और इसके बाद हमने जो है ना थोड़ी देर के लिए यहाँ पे अब रुके, और उसके बाद क्योंकि हमने आगे भी जाना था। दोस्तों ये सारा कुछ जब मैं आपको दिखा रहा होता हूँ तो मेरी ये ख्वाहिश होती है कि आप लोग भी निकलें, इन जगहों को देखें। ये ज़िंदगी जो है ना एक बार मिलनी है, तो कोशिश करें कि इसको टच बार जो है, और आप चाहें तो कुछ ना कुछ छोड़ दे जाए, ये ज़रूरी है। नहीं ये भाइया जी इन्होंने काफ़ी अच्छा गाइड किया हमें, और ये जमात भी हो रही है, कसम से हमारा हाल पता नहीं किसके साथ होगा। ये भाई ने बड़ा अच्छा हमें गाइड किया, भाई थैंक यू सो मच। हीरा, तो आप क्या बता रहे हैं कि यहाँ से अम्ब्रेला वाटरफॉल के लिए 45 मिनट की हाइकिंग है? 45 मिनट की हाइकिंग है। अच्छा, और वहाँ से फिर हमें जो कन्याकुमारी दरबार है उस तरफ भी रास्ता जाएगा हमारा? उधर से जाएगा, वापसी ऊपर आएंगे, सीधा आगे चले जाएँ तो आगे आप सीधा किसी से पूछ लें, आपको बता देगा, या लोकेशन निकाल लें उधर से आएगा। चलो चलो, थैंक यू सो मच। क्या नाम है भाई का? बशर भाई, थैंक यू सो मच, थैंक यू।